पप्पू जी, आपका कॉल का घंटे बहुत देर से बज रहा। पप्पू जी प्लीज़ अपना कॉल उठा लीजिए। पप्पू जी कॉल कट जाएगा। प्लीज़ थोड़ा सा टाइम निकाल कर अपना कॉल उठा लीजिए, कॉल कट जाएगा। प्लीज़ पप्पू जी, आपको बेस्ट फ्रेंड नए दिल से याद कर रही है। पप्पू जी प्लीज़ कॉल उठा लीजिए, कॉल कट जाएगा। पप्पू जी प्लीज़, बहुत देर से बज रहा है, 1 मिनट टाइम निकाल के कॉल उठा लीजिए, कॉल कट जाएगा। पप्पू जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। पप्पू जी आपका कॉल का घंटे बहुत देर से बज रहा है।